हेलो दोस्तों, मेरी चैनल अशोक ऑटो गैरेज में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में आपको ऑयल कैसे चेंज करते हैं उसकी टिप्स के बारे में मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो देखते रहिए लास्ट तक। सबसे पहले पल्सर बाइक में नीचे की साइड में राइट साइड में वो एक बोल्ट होता है, वो खोलना पड़ता है। एक चीज़ का ध्यान रखिए दोस्तों, आप बोल जब खोलेंगे उसके बाद जो ऑयल निकलेगा वो ज़रा गर्म होगा। अगर आपकी बाइक चली हुई है तो वो गर्म होगा, तो स्किन पे ना गिरे उसका ध्यान रखिए। वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में खुलेगा। तो वो खोल देने के बाद ऑयल सारा ड्रेन करने दीजिए। थोड़े टाइम ऑयल ड्रेन हो जाएगा, मतलब कि पूरा ऑयल निकल जाने के बाद ही नया ऑयल डालना है। तो आप देख सकते हैं मैंने ऑयल निकल रहा है यहाँ पर। एक मैं और चीज़ बताना चाहता हूँ कि ऑयल निकल जाने के बाद, थोड़ा निकल जाने के बाद आपकी बाइक है वो स्टार्ट कर दीजिए। उससे क्या होगा कि बाकी का ऑयल जो बचा हुआ है सारे जगह पे इंजन में, वो भी निकल जाएगा। आप देख सकते हैं कि मैंने बाइक स्टार्ट कर रहा हूँ अभी। तो चलिए देखते हैं कि बाइक स्टार्ट करने से ऑयल निकल जाएगा। 10-15 सेकंड के लिए स्टार्ट करके उसके बाद ऑफ कर दीजिए बाइक को और वापस बोल्ट लगा दीजिए। ये मैंने टाइट कर लिया। उसके बाद जो लेफ्ट राइट साइड पे जो कैप होती है वो निकाल दीजिए। कैप निकाल लेने के बाद यहाँ से ऑयल डाल दीजिए। उसके बाद ऑयल डाल दिया है मैंने। तो ऑयल डाल देने के बाद वापस उसको क्लोज कर दीजिए, वो कैप लगा दीजिए। तो दोस्तों, मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो थैंक यू।